ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভি সর্বদা সবার সবার মাঝে বিজেপি গণহত্যা দিবস পালন কর্মসূচিকে ঘিরে আজ মন্ত্রী ফিরোজ হাকিমের নামে অভিযোগ দায়ের করা হল জগদ্দল থানায় আর এই বিক্ষোভ অংশগ্রহণ করে ব্যারাকপুরের প্রাক্তন সাংসদ অর্জুন সিং বলেন ভোটে পরবর্তী হিংসার বিজেপির হাজার হাজার কর্মী ঘর ছাড়া মারধর ঘর ঘর বাড়ি ভাঙচুর লুটপাট চালানো হয়েছে বহু কর্মী ও সমর্থকদের ওপর অথচ মুখ্যমন্ত্রী মুখে বলছেন তাদের কোনো ধর্ম নেই তার মানবতার ধর্মে বিশ্বাসী কিন্তু মুখে এক কথা কাজে অন্য কথা করছেন এদিনে কর্মসূচিতে হাজির ছিলেন বিধায়ক পবন সিং বিজেপি নেতা প্রিয়াঙ্কু পাণ্ডে সহ অসংখ্য নেতা ও কর্মীরা চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভির প্রতিনিধির বিশেষ প্রতিবেদন हमारे भैरक एवं पश्चिम बंगाल की मिट्टी में लाई करने के लिए कर हमारे अभिभावक माननीय दूसरी जी को मैं प्रमान करता हूँ आज हम लोग निश्चित रूप से सोच रहे होंगे कि अचानक आज हम लोग जगत जगह थाने के समक्ष आकर थाने घेरा का कार्यक्रम की है पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस की जो शासन चल रही है तालिबान की जो तो शासन चल रही है इस शासन के प्रमुख नेता तो, वो जो मंच पर चाहते है वैसे लोगों का जीवन दुर्भाग्यजनक है जिनका जन्म इस ग्राम में नहीं हुआ है भाई जन लोग इस विषय का अर्थ होता है कि जिनका जन्म इस ग्राम में नहीं हुआ जिनका जन्म हिंदू में हुआ है जिनका जन्म रोड पे जुपा चलाने से चल रहा है जिनका जिनका से से जो लोग अपने था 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 था। अपने यापन कर रहे हैं उनको हटाना उचित नहीं है यदि आपको हटाना है तो उसकी उचित व्यवस्था करना चाहिए उसकी तो उचित व्यवस्था होनी चाहिए उसके रोजगार का साधन उपलब्ध करवाना चाहिए तभी गोमेंट सही है अगर आप सब कुछ रास्ते को साफ करना चाहते हैं

टारगेट करके पूरे पश्चिम बंगाल में इस कार्य है किया है ये बंगाल के सभी जगहों में आज के दिन किया जा रहा है इसका मेन उद्देश्य है जो तो आए दिन बंगाल में अत्याचार हो रही है रूलिंग पार्टी की तरफ से आए दिन जो ये अत्याचार और ये पुलिस प्रशासन के तरफ से आज सभी को ये जानने की जरूरत है कि सभी राज्यों में चुनाव हुए सभी राज्यों में शांतिपूर्वक चुनाव हुए लेकिन यही एक राज्य है जो चुनाव के बाद भी लोग आए दिन परेशान है राजनीतिक तौर पर आप देख सकते हैं कि लोग कुछ भी करने जा रहे हैं तो उसको तो तो कार्य करने नहीं जा रहा है क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हैं इसीलिए आज मिल में भी वो काम करने जा रहे हैं लोग नहीं किया जा रहा है काम, जा जा रहा। काम भी मिल भी जा रहा है तो अटेंडेंस नहीं हो रहा है मतलब किस तरह से लोगों को तो टैक्स पीड़ित किया जा रहा है और पुलिस प्रशासन को अगर कम्प्लेन किया जाए तो पुलिस प्रशासन कुछ भी नहीं करती है बोलती है ठीक है और वो सिर्फ ये बात बोलकर

আর আমাদের কোনো ধর্ম নেই আমরা মানবা আমি জানি না মানবতা ধর্মের জন্মদাতা মমতা ব্যানার্জি মানবতা ধর্ম বললে হয় না মানবতা ধর্ম পালন করার জন্য মানবতা দেখাতে হয় উনি কি মানবতা দেখাচ্ছেন হাজার হাজার মানুষ এখনো ঘর ছাড়া হাজার হাজার মানুষের বাড়ি লুট হচ্ছে হাজার হাজার মানুষের মিথ্যা মামলা ঘর ছেড়ে ঢুকিয়ে দেওয়া ছেলে মানব ধর্মের কথা

আজ এ পর্যন্ত সঙ্গে রাখুন 24 ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভি দেখতে থাকুন সব জেলার সব খবর সবার আগে চব্বিশ ঘন্টা ইন্ডিয়া টিভির পর্দায় নমস্কার